अगर आपने डिकोडिंग वाईटी और अलगुरूज की वीडियोस देखी हैं तो आपने उनकी वीडियोस में एक चीज़ तो ज़रूर देखी होगी और वो है मोशन बैकग्राउंड्स। मोशन बैकग्राउंड्स हमारे वीडियो को बहुत ही अट्रैक्टिव एंड पावरफुल बना देते हैं। अगर आपको नहीं पता कि ये कहाँ से डाउनलोड करने हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको 20 नहीं 30 नहीं पूरे 115 बैकग्राउंड्स देने वाला हूँ और वो भी बिल्कुल फ्री। इसके साथ साथ आपको कुछ इंपॉर्टेंट साउंड इफेक्ट्स भी मिलेंगे जैसा कि वूश, पॉपअप, टाइपिंग वगैरह। तो आपने करना क्या है, आपने डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना है और आपके सामने एक विंडो ओपन होगी, वहाँ से आपने फाइल्स को डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको मज़ीद साउंड इफेक्ट्स और मोशन बैकग्राउंड्स चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।